यदि इस पुनर्नवा मूल की जड़ 4-5 ग्राम और 3-4 पत्तियां तुलसी और 1-2 काली मिर्च, तुलसी और पुनर्नवा मूल, यदि इसको उबाल करके पीते हैं तो आपको पूरा लाभ मिलेगा। इससे कितनी भी पुरानी खांसी हो हमेशा के लिए हो जाएगी छुट्टी। बहुत ही अच्छी चीज़ है, इसका आप पुरानी खांसी में भी प्रयोग कर सकते हैं। और जिनको बहुत पुराना बुखार हो, टूट नहीं रहा हो, किसी भी तरह से बुखार ठीक नहीं रहा हो, उनके लिए यह अमृत की तरह से काम करता है। पुनर्नवा की जो जड़ है, इसकी जो मूल है, मूल के टुकड़े को ले लें, पूरे टुकड़े को कूट करके पाउडर कर लें, उसमें थोड़ा सा गिलोय, ताज़ी हो या सूखी गिलोय, और उसमें थोड़ा सा मिला दें तुलसी की पत्तियां, और इसको मिला करके काढ़ा बना करके पिएं। यह मूत्रल भी है, इससे आपका पेशाब भी खुल करके आएगा, और इससे जो आपके शरीर के जो टॉक्सिन्स हैं, विजातीय तत्व हैं, जो रोग के रोगाणु हैं, जो जीवाणु और विषाणु हैं, वो सब निकल जाएंगे और आपको पूरा का पूरा लाभ होगा आपके बुखार में। और आपके कितनी भी पुरानी किसी भी कारण से होने वाले, बार बार होने वाला जो फीवर है, उसमें आपको भरपूर लाभ मिलेगा इससे।